नमस्ते एवरीबॉडी, माय नेम इज मुकुल रिचर्ड, प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, मेकअप एजुकेटर एंड कंटेंट क्रिएटर ओवर ऑन इंस्टाग्राम। आज हम एक ऐसा प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले हैं जिसको खरीदने के चक्कर में मेरी किडनी का थोड़ा सा एक हिस्सा बिक गया। एंड देन आई रियलाइज्ड कि सिर्फ ये एक प्रोडक्ट से वो वाला इफेक्ट नहीं आएगा, यू विल हैव टू गेट द प्राइमर एंड द पाउडर अलोंग विद इट। And it was the powder all along which was giving that filtered effect. Yes, you've guessed it right. We are talking about Huda's Easy Blur Airbrush Foundation. And उसके साथ जो powder है and उसके साथ जो primer है. मैंने तो ये दो खरीद लिए और ये वाला मैंने छोटा वाला खरीदा because I didn't want to purchase the entire big box of it. जब तक मैं primer खरीदने गई वो out of stock हो चुका था, so we will be using something which is kind of like a very close dupe, sasta dupe also of it. Yes, so you will be getting certain dupes today, even for this one. Wait till the end of the video, at least for the Indian customers, you will know कि इसका एक dupe Indian market में available है. So this is what the product looks like. मैंने shade खरीदा है Dulce the Leche. इसमें तीन symbols हैं यहाँ पे. पहला वाला symbol means that you are supposed to shake it well before use. फिर 18 महीने तक use कर सकते हो ये bottle को खोलने के बाद. और ये third वाला symbol I don't know. Like point at a book and read. I don't know what that means. Another thing, this product has 1.5% niacinamide. So niacinamide, according to my knowledge as a makeup artist, not as a skincare influencer. छोटा मोटी नॉलेज जितना मुझे है, नायसिनामाइड कंट्रोल्स एंड रेगुलेट्स ऑयल ऑन द फेस. एडवर्टाइजमेंट्स और द प्रमोशनल रील्स दैट आई सॉ ऑफ दिस कलेक्शन, समहाउ आई डोंट नो, मे बी आई वाज बीइंग डम, हाउ आई थिंक आई डिड एन इंपल्स परचेस एंड आई थॉट सिर्फ ये लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला. बट लेटर ऑन आई रियलाइज्ड, हुडा के वीडियो में भी ये था दैट यू आर सपोज टू परचेस नॉट जस्ट झिंग बट ला एंड ला विच इज द प्राइमर एंड द पाउडर एज वेल. दिस इज अ थ्री स्टेप रेजिम टू अ फिल्टर्ड फेस. लेट्स ट्राई इट आउट. दो बारी मैं ऑलरेडी ट्राई कर चुकी हूँ एंड आई हैव नॉट हैड सम रियली अमेजिंग लक विद इट. बट मे बी यू गाइज कैन सी एंड लेट मी नो इफ आई एम गोइंग रॉन्ग समवेयर. आई डोंट नो. मैंने अपना फेस मॉइस्चराइज किया हुआ है, ब्राउज आर इन प्लेस. हुडा का जो प्राइमर है द इजी ब्लर प्राइमर, आई एम नॉट श्योर इफ आई एम सेइंग द नेम राइट, इट्स समथिंग वेरी सिलिकोनी. और वो वीडियो में उन्होंने ये बोला दैट यू आर सपोज टू टेक टू फिंगरफुल्स ऑफ प्राइमर. मेकअप स्कूल में हमें बताया गया था कि इतना सारा प्राइमर मत लगा लो कि पिलिंग हो जाए. आई डोंट नो, लेट्स ट्राई द टू फिंगर लेट्स ट्राई द टू फिंगरफुल्स ऑफ प्राइमर. On both the sides, this is a blurring primer. Wow, I have not used a smoothening blurring silicone based primer in a really long time. I kind of miss this feeling. But somehow pata hai kya hai, Delhi mein sweat wagera itna zyada ho raha tha na for events and all, and I turn up to events where I'm supposed to get photographed and video bites deni hoti and all of that. I cannot take risks to make my makeup sweat resistant or sweat proof. PAC ka aqua grip primer works wonderful. But for now, we are gonna do the Huda regime. My face already looks quite blurred. Now for the moment of truth, this is the product. Let's just shake it really well. Huda ne bhi apni video mein ye bola hai that you are not supposed to do the dots, like don't drop it on your face. That is something that they do for socials, for social media, for clickbait, taki logon ko wo attractive ya aesthetic lage. In reality, Huda ne apne YouTube tutorial mein basically yahan pe pour kiya hai and she's taken a brush and then she's applied it. Before I proceed, I will tell you mera skin type wagera kya hai. To mera skin type extremely dry and dehydrated hair. Because I live in India, I do get to sweat a lot thanks to my amazing weather in the tropical country. I get to remove all the toxins out of my body using that sweat. That was my feeble attempt at saying that sweat is not bad. Rokne ki koshish mat kara karo. The lighting and the setup, guys, what is your opinion? Here's the palette. Thoda sa hi dala hai maine. Abhi Huda wala brush bhi मैं नहीं खरीदना चाह रही थी बिकॉज गाइज दीज आर लक्स प्रोडक्ट्स, दीज आर स्लाइटली ऑन द एक्सपेंसिव साइड एंड मामा इज ट्राइंग टू सेव मनी फॉर समथिंग इंटरेस्टिंग. आई एम गोना बी यूजिंग रूफा ब्यूटी का ब्रश. दिस इज रूफा ब्यूटी RB231, समथिंग लाइक दिस. आई लव दिस ब्रश. अभी तक मैं सिर्फ स्टिपलिंग ब्रशेस पसंद करती थी पर आई हैव स्टार्टेड लविंग दिस वन. सो हियर्स द प्रोडक्ट. आई एम गोना टेक अ लिटिल बिट. प्रोडक्ट वाइज अगर मैं बोलूँ, ये सिरम और फाउंडेशन के बीच की कंसिस्टेंसी है. यू आर ऑल अप close to me. So that's the shade. I know you, most of y'all will be very shocked ki itna light shade kyun hai, but my neck is lighter than my face. Okay, so I like to match things to my neck.
कवरेज वाइज यू कैन सी इट लुक्स सो गॉर्जियस एंड सो ब्यूटिफुल. और पता नहीं चल रहा है कि मैं फेस पे कुछ लगा रही हूँ, ऐसा लग रहा है कि मैं कोई मॉइस्चराइजर या कोई सिरम ही लगा रही हूँ. ऑफ कोर्स मेरी पिगमेंटेशन थोड़ी हाई एंड इंटेंस है, सो आई डोंट हैव वेरी हाई एक्सपेक्टेशंस दैट दिस विल कवर अप माय हाइपर पिगमेंटेशन टू अ क्रेजी एक्सटेंट. थोड़ा बहुत ग्रेनेस होना शुरू हो रहा होगा एज यू कैन ऑलरेडी सी. ओह आई एम सपोज टू शेव ऑल्सो. या आई एम नॉट एक्चुअली गोइंग टू शेव, आई विल बी रिव्यूइंग द ब्रॉन और द ब्रॉन्सन. ब्रॉन आई थिंक ब्रॉन का ना मैंने बहुत एडवर्टाइजमेंट देख लिया, उनका वो इलेक्ट्रिक टूल आता है दैट हेल्प्स ट्रिम आउट और काइंड टेक केयर ऑफ योर फेशियल हेयर, सो आई वांट टू रिव्यू दैट. हेंस आई एम ग्रोइंग ऑल द हेयर ऑन माय फेस. आप एक और चीज ऑब्जर्व कर सकते हो कि ये एकदम से ब्लरिंग या मैटिफाइंग नहीं है, इट्स गॉट दैट ग्लो टू इट. तो सिर्फ ये प्रोडक्ट लगा के वो एकदम फिल्टर्ड मैट इफेक्ट एक्सपेक्ट मत करना. बट आई लाइक द प्रोडक्ट, इट्स रियली रियली गुड. लाइक 3,300 खर्च करे थे मैंने. देर इज अ ड्यूप कमिंग अप. ड्यूप हैज इट्स प्रोज एंड कॉन्स बोथ. आई लाइक हाउ इट लुक्स ऑन फर्स्ट एप्लीकेशन. नाउ गाइज आई डू वन थिंग, क्योंकि काफी लोगों को ये दिमाग में रहता है कि ये सारी चीजें डार्क सर्कल्स वगैरह भी कवर कर देती है. कंप्लीटली तो कवर नहीं करेगा एंड माई ब्रश इज ऑल्सो क्वाइट बिग. आई रियली वॉन्ट गेट लाइक अ गुड कवरेज ऑन द अंडर आई, सो आई एम यूजिंग अ ब्यूटी ब्लेंडर. थोड़ी बहुत ग्रेनेस है. आई डू नॉट सजेस्ट यूजिंग दिस सिरम प्रोडक्ट जस्ट विद अ ब्यूटी ब्लेंडर बिकॉज पतली कंसिस्टेंसी है. ब्यूटी ब्लेंडर बहुत ज्यादा सोक कर लेगा. अप्लाई इट विद अ ब्रश और बाद में एक ब्यूटी ब्लेंडर लेके अगर आपको लग रहा है कि ब्रश से लाइनें वगैरह बन रही हैं, जस्ट गो ओवर विद द ब्यूटी ब्लेंडर एंड काइंड ऑफ वर्ड्स हैव फॉलन आउट ऑफ माय ब्रेन. काइंड ऑफ इसको थोड़ा और अच्छे से स्प्रेड करना है. यू कैन सी द पिगमेंटेशन, यू कैन सी द पिगमेंटेशन. आई मीन इट लुक्स वेरी स्किन लाइक, वेरी वेरी वेरी. आई अग्री, लाइक मेरे स्किन पे टेक्सचर नहीं है ज्यादा. यू हैव थोड़ा बहुत बम्प्स एंड ऑल ना. सिर्फ ये फाउंडेशन से हाई एक्सपेक्टेशंस मत रखना. बट ये प्रोडक्ट बहुत अमेजिंगली स्किन पे बैठता है. इतना पतला है ना ये. ओके आई एम गोना टेक द नेम ऑफ द ड्यूप नाउ. इट्स लाइक लव चाइल्ड बाय मसाबा का स्किन टिंट आया था ना, स्किप एवरीथिंग वाला, समथिंग लाइक दैट. यस द ड्यूप कम्स विद इट्स प्रोज एंड कॉन्स. मसाबा वाले का इतना इंटेंस कवरेज नहीं है एंड द स्किप एवरीथिंग बाय लव चाइल्ड doesn't have as many shades. I think ये Huda Beauty वाले के 40 या 50 shades available है. Love Child by Masaba has I think 10 or 15 shades. If they come out with the, you know, more shade variants, I'm sure बहुत ही टक्कर का ड्यूप बन सकता है. आइडियली वट आई वुड डू इज आई वुड गो इन विद माई कलर करेक्टिंग कंसीलर शेड. दिस इज टू फेस्ड का, बॉर्न दिस वे इन द शेड महोगनी. वी विल अप्लाई दिस, ब्लेंड इट आउट एंड देन गो इन विद द स्किन टिंट. ब्रश स्प्रेड इट विद द ब्रश एंड नाउ आई जस्ट गो इन विद द ब्यूटी ब्लेंडर जस्ट टू ब्लेंड इट ऑल आउट. So one more thing I'll tell you, ये coverage buildable है. Of course the first initial coverage is pretty nice. पर अगर आपको कभी लग रहा है कि थोड़ा और इसके ऊपर मैं add करना चाहती हूँ, you can go ahead and add more of this on top of the previous layer. Like कभी कभी ना बत्ती बत्ती बन के या patches बन के product निकल आता है, उखड़ आता है. I'm seeing इसमें ये नहीं हो रहा है. Like I'm trying to build coverage in this under eye region and it worked beautifully. लाइक ये प्रोडक्ट का चिपकने का क्वालिटी आपके स्किन में काफी स्ट्रॉन्ग है. अदर थिंग आईड लाइक टू मेंशन हियर इज क्योंकि मेरी स्किन टाइप ड्राई है ना, मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स मेरे पे लास्ट कर जाते हैं. सो अगर आपकी स्किन टाइप ऑयली है, प्लीज गो वॉच वीडियोज फ्रॉम ऑयली स्किन्ड इन्फ्लुएंसर. मे बी आई विल पुट अ नेम ऑफ एन इन्फ्लुएंसर जिनकी वीडियो मैंने देखी थी, जिनका ऑयली स्किन था और उन्होंने इसके बारे में थोड़ा सा और डिफरेंट रिव्यू दिया है. एटलीस्ट ये प्रोडक्ट का जो वेयर टेस्ट किया था उसमें रिजल्ट थोड़े डिफर हुए थे. 10 hour वेयर टेस्ट था एंड द प्रोडक्ट काइंड ऑफ फेडेड अवे फॉर ऑयली स्किन्ड इन्फ्लुएंसर्स राइट अराउंड the area where you generally tend to sweat. But then again this influencer is from like USA. Indian weather ke hisab se maybe I need some other Indian influencer doing the wear test for this product who has oily skin. So this is the final look of the product. Aap jaise hi apply karte ho, theek, bahut hi radiant sa glow hai, bahut hi healthy skin lag rahi hai. It is not looking piled on or layered. Cakey bilkul nahi lag raha hai. I've zoomed you guys in thoda sa ताकि आप लोग ये फिनिश एक बार देख सको. सीधा कैसे होगा ये, ऐसे टेढ़ा हो रहा है तो. Okay guys, so I have done my entire base and while doing the base and contouring and everything else, I realized one thing.
दिस डज ट्रांसफर, कुछ ऐसा मेंशन नहीं किया है ब्रांड ने रिगार्डिंग इट बीइंग कंप्लीटली ट्रांसफर प्रूफ. इफ आई एम नॉट रॉन्ग यू विल हैव टू यूज अ पाउडर टू सेट इट. इट्स नॉट लाइक एस्टेल ऑर्डर डबल वेयर और समथिंग विच सेट्स कंप्लीटली. आई काइंड ऑफ सी माई सेल्फ यूजिंग दिस प्रोडक्ट ओनली ड्यूरिंग विंटर, नॉट ड्यूरिंग डेली समर्स एंड इंडियन समर्स. एंड आई एम सॉरी इफ द लाइटिंग हैज चेंज्ड. आउट ऑफ नो वेयर सुबह अच्छी खासी धूप थी, अब दिल्ली में एकदम से बादल आ गए हैं. आई डोंट नो व्हाट्स हैपनिंग बट या सो बेयर विद मी. नाउ कम्स द पार्ट वेयर वी विल बी सेटिंग इट विद द हुडा पाउडर. दिस इज व्हाट आई इमेजिंड विल मेक द डिफरेंस एंड मेक इट कम्प्लीटली लुक लाइक फिल्टर. पर फिर मेरे दिमाग में एक और चीज आती है कि यार पाउडर लगा के तो सब कुछ ही एकदम ब्लर्ड लगने लगता है. सो ऐसा क्या खास है? इसमें पहली बार ही मैंने ये प्रोडक्ट खरीदा है और छोटा वाला साइज. इट टुक मी अ मिनट टू अंडरस्टैंड इसे खोलते कैसे हैं. अपेरेंटली यू आर सपोज टू डू दिस, ट्विस्ट इट and that is how the product opens up. Powder mein shade kharida hai banana bread, really beautiful shade for complexions like me, like NC42 43 NC40. I don't think I'll be using the puff with it, though it is a really good puff, but I'll be using the brush and my own pizza cutter puff. Okay, under eye ke liye I'm going to be using this brush. This is Pro Art PF14. Now this is where you get that ये वाला जो एकदम एक्साइटेड और शॉक्ड वाला एक्सप्रेशन जो सब लोग मार रहे हैं, यहां से शुरू हो रहा है. ठीक है, सो दिस इज द फिल्टर्ड इफेक्ट. नाउ इफ आई कीप माई फेस लाइक दिस यू कैन सी कि एकदम फिल्टर्ड है, पर मैं थोड़ा सा ऐसे कर दूंगी तो आपको दिखेगा कि ये रिज पता चल रहा है. मीनिंग अगर आपके चेहरे पे बम्प्स वगैरह है, if the light is hitting your face a certain way, of course it is going to look filtered, but if the light is kind of hitting it a different way, thode bahut shadows ban rahe, to wo bump halka fulka pata chalega. Aur ab hum hamara puff use kar rahe hain, theek hai, and there. But this effect will come with any other good quality powder also. Basically aap kuch bhi mattify kar do, वो थोड़ा बहुत फिल्टर्ड लगता ही है. बेसिकली मेरा कंसर्न बस यही था कि जो चीजें ऑलरेडी काम कर रही है, मैटिफाइंग वाली चीजें, जो प्रोसेस एक्चुअली काम कर रहा है, उसको लेके इतना वाला रिएक्शन देना मुझे समझ नहीं आया. आई एम नॉट सेइंग दिस कि ये प्रोडक्ट्स गंदे हैं या खराब है. डोंट स्ट्रेस योर सेल्फ इन टू गेटिंग दिस रेंज फॉर दैट फिल्टर्ड इफेक्ट. यू कैन अचीव द सेम विद अदर प्रोडक्ट्स अवेलेबल इन द इंडियन मार्केट. आई एम नॉट श्योर, अब्रॉड में शायद ये प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं है जो इंडियन मार्केट में अवेलेबल है. मे बी दैट इज वाई ऑल द अब्रॉड वाले इन्फ्लुएंसर्स आर गोइंग लाइक. अनदर गुड थिंग आई विल टेल यू अबाउट दिस प्रोडक्ट, इट डिड नॉट ऑक्सीडाइज ऑन माई फेस, हैज गॉट अ मैटिफाइंग थिंग टू इट. जो भी मैटिफाइंग प्रोडक्ट्स होते हैं वो ऑक्सीडाइज कम होते हैं. सो यू कैन सी लाइक नेक के साथ काफी अच्छा मैच कर रहा है. ओके गाइस, दैट्स ऑल आई कुड से अबाउट द इजी ब्लर रेन. कुछ डाउट्स हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ फीडबैक है, डू ड्रॉप देम इन द कमेंट सेक्शन डाउन बिलो. आई विल ट्राई टू आंसर देम वेरी वेरी सून. नेक्स्ट वाला वीडियो मैंने कंसीलर वीडियो बनाया था 2-3 महीने पहले. आई एम वेरी बैड एट यूट्यूब, आई नीड टू बी कंसिस्टेंट ऑन यूट्यूब. वो कंसीलर वाली वीडियो पे ना काफी लोगों के क्वेश्चन आए, काफी, एंड आई एम रियली सॉरी. आई हैव सीन ऑल ऑफ योर क्वेश्चन. I will be making a separate YouTube video answering all of those concealer related questions. That's it for today guys. I hope this video was helpful and helps you make a well-informed purchase. And if you like the video, please do your thing. Like, share, subscribe, ting ting ting. And I will see you in the next video. Mwah! What was that?